सेंट्रल बँक ऑफ इंडियाच्या वतीनं मेगा कर्ज संपर्क अभियानास प्रारंभ झालाय या प्रसंगी मुंबई केंद्रीय कार्यालयाचे उपमहाप्रबंधक आर एस मीना नाशिक क्षेत्रीय कार्यालय प्रमुख सुमिता शंकर आकांक्षा पॉवर अँड इन्फ्रास्ट्रक्चरचे मॅनेजिंग डायरेक्टर बिपिनदास मोहपात्रा पेरिट्स कंट्रोल इक्विपमेंट प्रायव्हेट लिमिटेडचे मॅनेजिंग डायरेक्टर सुजातन राजन उद्योगपती बळीराम ठाकरे उपस्थित होते प्रारंभी अतिथींच्या हस्ते दीप प्रज्वलन झाल्यानंतर बँकेच्या वतीनं त्यांचा सत्कार करण्यात आला सेंट्रल बँकद्वारे हा आउटरीच कार्यक्रम देशभरात शंभरहून अधिक ठिकाणी सुरू करण्यात आलाय त्यात शेतकरी कृषी उद्योजक संशोधक आणि कृषी क्षेत्रातील निगडीत सर्वांनाच बँकेच्या या योजनांचा लाभ मिळणार आहे या पार्श्वभूमीवर पन्नास कोटींहून अधिक कर्जांचे वितरण करण्यात आल्याची माहिती आर एस मीना यांनी दिली आहे सर आज हमने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया पे एम कैंपेन ऑर्गेनाइज किया इसके तहत हम एमएसएमई एम एस एम ई को प्रमोट करने के लिए जो भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं कस्टमर के अनुसार हम लोगों ने बनाए हुए हैं और साथ में हम कस्टमर तक पहुँचे हैं ताकि उनकी जरूरत के हिसाब से हमारे प्रोडक्ट्स में और कोई सुधार चाहते हैं तो हम उनको सुधार करें कोई नए प्रोडक्ट की जरूरत हो तो, तो उस पर भी हम काम करें आ, आज हमने लोगों को जागरूक किया कि अपनी पूंजी अपना अधिकार उसके तहत जो दस साल से पुराने जिनके जमा पड़े हुए हैं जिन्होंने कभी क्लेम नहीं किया वो रिजर्व बैंक के पास अनकलेम्ड डिपॉजिट के रूप में चले जाते हैं तो हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि आप अपने देखिए अपने भी आपको कोई भी प्रूफ मिलता है कि आपका किसी बैंक में पैसा जमा है और आपने कभी उसको क्लेम नहीं किया है तो आप इस जागरूकता अभियान के माध्यम से आप बैंक को अप्रोच करें और अपनी पूंजी जो रिजर्व बैंक को ट्रांसफर हो गई है उसके लिए क्लेम फाइल करें क्लेम लेकर अपना पैसा वापस प्राप्त करें साथ ही री के अभियान भी हम चला रहे हैं ताकि आपके जो खातों में के का प्रोग्राम टाइम टाइम बाउंड प्रोग्राम में हम उसको पूरा करें जो भारत सरकार का भी मिशन है और हम उसको टाइम बाउंड प्रोग्राम में उसको आगे बढ़ा रहे हैं ताकि उसको पूरा कर सकें बैंक ने नाशिक मध्य कृषि क्षेत्र लक्ष्य नाशिकमधून या कार्यक्रमास प्रारंभ केला आहे असेही अधिकाऱ्यांनी स्पष्ट केलं आहे या प्रसंगी बँकेचे अधिकारी ग्राहक उपस्थित होते प्रतिनिधी गुड्डू शेख दिशा न्यूज नाशिक